ये देखो गाइस, वो वहाँ से आ रही है सुरूंग जो परे से, बहुत दूर है। और गाइस ये जा रही है इधर, लाइट भी लगी हुई है। गाइस अगर ये लाइट चलेगी ना भाई, अंधेरा ही अंधेरा पड़ जाएगा इधर, अंधेरा बिल्कुल, कुछ भी दिखाई नहीं देगा लाइट चलेगी। वैसे तो लाइट तो जाती नहीं है, लेकिन कभी कभार जो है कट हो जाती है कहीं से, जो है तारे तूरे जो है निकाल देते हैं, इस वजह से जो है चले जाती है कभी कभार। ये इधर जा रही है, देखो ये ऊपर है, देखो गाइस ये ऊपर है, जाली जाली दिख रही होगी, वो देखो। और इधर जो है कभी भी गिर सकता है, गिरने का खतरा इधर बहुत ही खतरनाक। ये प्लेटें हैं, ये लगाना पड़ता है, मतलब जो है ऊपर लगानी पड़ती है, वैसे बनाना पड़ता है जैसे ये आगे है ना एक गोलाई में, इस तरीके से जो है इसे लगानी पड़ती है, फिर इसमें कंक्रीट जाता है। देखो आगे देखो, ये पाइप है इधर रख के, और ये चैनल है, देखो क्या ये सर, ऐसे बूट है, ऐसे देखो बड़े बड़े बूट, ये वर्दी है।